खान एंड दिस इज समरीन आरिफ वल्लरा। तारीफ कर हाँ, रहे उसके थे। लिए थैंक यू सो मच। इंसान को अपना हुलिया बदल बदल के आना चाहिए। और जानवर को जानवर तो ऐसे ही घूमते। जानवर से मुक्त। अच्छा ठीक है, माला हमारे पे एक रिक्वेस्ट आई थी कि टॉप 10 मेट्रो सिस्टम इन इंडिया पे आप कमेंट्स डालें। छोटी वीडियो 3 मिनट की देखते हैं। सो 1 2 3। Hello and welcome to Brain Chow. Today we will be looking at the 10 biggest metro systems in India by route length. Actually, only 10 cities in India have operational metros as of making this video. So even if your city gets a bad rank, be happy that at least you have a metro. Most cities don't even have that. Hope you guys enjoyed this video. If you did, वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। ग्रीन क्या बोलती है? अच्छा है, वल्लरा मैं ये कहना चाहती हूँ कि मतलब मेट्रो सिस्टम होना चाहिए, पाकिस्तान में भी होना चाहिए। यहाँ पे अभी आई थिंक स्टार्ट हो रहा है, तो मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि मेट्रो सिस्टम होना चाहिए और ये बहुत अच्छा है। इससे बेसिकली होता ये है कि ट्रैफिक भी कम होता है रोड पे। अब हम पाकिस्तान में रहते हैं और जब हम रोडों पे निकलते हैं तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है और लोग बसेस का वेट करते हैं और एक बस में इतने सारे लोग लटक के जा रहे हो तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। मेट्रो सिस्टम होना चाहिए। अच्छा, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मेट्रो ट्रेन एंड रेगुलर ट्रेन? ये बताओ कर तुम्हें क्या ट्रेन डायरेक्ट स्टेशन टू स्टेशन रुकती है, मेट्रो सिस्टम सोसाइटी के अंदर मतलब कि मेरे ख्याल में तो इट्स ऑटोमेटिक होता है, वो ऑटो पे होता है शायद, वो ऑटोमेटिकली ट्रेन हो रहा होता है। ट्रेन को एक इंसान चला रहा होता है, ह्यूमन रिसोर्स यानी कि ह्यूमनली चल रही लेकिन मेट्रो को भी आई थिंक सो यार मेरे ख्याल मेट्रो ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक होता है ऑटोमेटिक। क्योंकि मुझे ज़्यादा पता नहीं, टू बी वेरी आई हैव नो आइडिया टू बी वेरी ऑनेस्ट, बट मुझे क्योंकि आई हैव सीन इट ट्रैवल, बट इट्स मोर ऑफ ऑटोमेटिक स्टाइल और मुझे बड़ा खूबसूरत और बहुत ऑर्गेनाइज लगता है मेट्रो का सिस्टम। और कुछ तो बहुत ही अच्छे थे, दिल्ली का बहुत खूबसूरत था मेट्रो और लखनऊ का भी बहुत अच्छा था और इसके लखनऊ के बाद भी एक सिटी थी उसका भी बहुत अच्छा लगा मुझे। तो जबरदस्त यार, जबरदस्त डेवलपमेंट काम कर रहा है इंडिया की, जबरदस्त। पाकिस्तान को भी करना चाहिए। आई थिंक वी शुड फॉलो द फुटस्टेप ऑफ इंडियंस व्हाट दे आर डूइंग बिकॉज बहुत डेवलपमेंट कंट्री है। बिल्कुल बिल्कुल। तो आई एम वेरी हैप्पी टू सी दैट। बहुत अच्छा लगा सीरियसली। तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा।
तब तक के लिए तब तक पोतली बन गई जब तक। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज़।